ये है डाइकन का छोटू मोटू सा इंडोर और आज हम इसकी सर्विस करने आए हैं। तो कस्टमर का ये कहना है कि 2 दिन के बाद आपका सीजन खत्म है। फिर इस बात से हम इतनी दहशत में आ गए कि एसी से लटकता हुआ पाइप भी हमें सांप लगने लगा। अब इस एसी को सर्विस करते करते हमें पता चला कि इस 1 टन के छोटे से इंडोर वाले एसी को बड़े से कमरे में लगाकर कस्टमर ने इसकी जान ले ली है। फिर इस एसी को नहला धुलाकर चमचमाचम तैयार करने के बाद हम आ गए इसके आउटडोर में, जिसने खुली हवा में सांस लेने के बाद खुद को ही गंदा कर लिया। अब जेट स्प्रे की मदद से इंडोर और आउटडोर दोनों की जान को बचाने के बाद अब आप ये बताइए कि ये मीटर कौन सा और इसका क्या यूज है।